देखने के लिए आप दे सकते हो। ट्रैक्टर दोनों चक्का गड़ गया है खेत में पर बस हम जाने वाले पहुँचने वाले हैं। ट्रैक्टर खींचने के लिए जा रहे हैं। हम पर पहुँच चुके हैं। आप दोनों गाड़ी गड़ चुका है और ज़्यादा नहीं और एक दूसरी गाड़ी गड़ गया है। आप देख सकते हो ये गाड़ी है गड़ चुका है, दोनों चक्का चारों चक्का गड़ चुका है।